मेरे ब्लॉग चैनल में सबको स्वागत है। मेरे समय हम गाड़ी पकड़ने स्टेशन यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी नंबर 097771 जलंधर से अमृतसर पैसेंजर प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आ रही है। For your kind attention please, train number 09771 from Jalandhar to Amritsar passenger is just arriving on platform number 1. यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी नंबर 097771 जलंधर देखिए दोस्तों, ट्रेन जा रही है अब। अमृतसर पैसेंजर प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आ रही है। For your kind attention please, train number 09771 from देखिए दोस्तों, ट्रेन अब जा रही है। Jalandhar Amritsar passenger is just arriving on platform number 1. आगरा से होशियारपुर जा रही है। देखिए दोस्तों, आगरा से होशियारपुर। 771 Jalandhar Amritsar पैसेंजर प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आ रही है। For your kind attention please, train number दोस्तों अब जा रही है, पूरी ट्रेन खत्म हो गई है। देखिए डब्बे। from Jalandhar to Amritsar passenger is just arriving on platform number 1. यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी नंबर 097771 जलंधर से अमृतसर पैसेंजर प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आ रही है। For your kind attention please, train number 09771 from Jalandhar to Amritsar passenger is just arriving on platform number 1. वो बात छोड़ दे, ये चला गया वो इधर पास देखिए दोस्तों, जाने के लिए भीड़ लगी हुई है उधर। देख लीजिए कैसे सभी लोग जाने के लिए वहाँ तैयार है। देखिए अभी ट्रेन आई नहीं है हमारी, अभी आएंगे। देखिए दोस्तों, हम यहाँ बैठे हुए हैं। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, ठीक है दोस्तों, हम लोग चलते हैं। अगले ब्लॉग में मिलते हैं। बाय बाय, टाटा। जलंधर से गुड मॉर्निंग।